Hello friends, today we are going to discuss the remaining part of time and work, that is work and wages. So first of all, what is wages? Wages is the money earned by a worker in a day. It is daily and variable, and wages is directly proportional to the work done by a person in a day. So let us start with the questions. A can do a work in 10 days while B can do it in 12 days. Both of them work together to do the work. If the total amount paid for the work is rupees 440, how much A's share in it? Question mein kya kaha gaya hai ki A jo hai kisi kaam ko 10 din mein pura karta hai aur usi kaam ko B jo hai 12 din mein pura karta hai. Agar dono milkar kaam ko saath mein shuru kare aur jo total amount dono ko kaam karne ka milta hai wo 440 rupaye hai, hame batana hai is 440 rupaye mein se A ko kitne milte hain. So before starting this question, we must know about one point, that is whenever two or more persons are working together, whenever two or more persons are working together for the same period of time, or when they work together from beginning to end, then the ratio of their work or wages is same as the ratio of their efficiency and vice versa. हमने क्या लिखा है कि जब दो और दो से ज़्यादा व्यक्ति किसी काम को एक साथ मिलकर किसी सेम समय के लिए करते हैं और जब वो काम की शुरुआत शुरू से लेके अंत तक साथ में करते हैं तो उनका जो रेशियो है उनके वेजेस का वो सेम होगा जो कि रेशियो है उनके एफिशिएंसी का एंड वाइस वर्सा. सो वी कैन राइट A can do a piece of work in 10 days. The same work is done by B in 12 days. First of all, we have to find the efficiency of A and B. Take the LCM of these two numbers, that is 60. And here it comes out to be 6, here it comes out to be 5. Now the efficiency ratio of A and B, that is 6:5. As we know that the ratio of their wages is same as that of the ratio of their efficiency, so we have to find the A share, right? So A will get out of 11. That is rupees 240. हमने क्या किया, हमें पता है क्वेश्चन में A किसी काम को 10 दिन में कर सकता है, B उसी काम को 12 दिन में कर सकता है. हमें टोटल वर्क निकाल दिया और A की एफिशिएंसी निकाली और B की एफिशिएंसी निकाली. अब हमें A का शेयर बताना है और दोनों को कंबाइन जो पैसे मिलते हैं कितने मिलते हैं, 440 रुपीज़ मिलते हैं. तो हमें जो एफिशिएंसी रेशियो है उसी रेशियो में हमें वेजेस को डिवाइड करना पड़ता है. तो A की एफिशिएंसी कितनी है, 6 आउट ऑफ 11, 6 + 5 = 11. तो हमें A को कितना शेयर मिलेगा आउट ऑफ रुपीज़ 440, दैट इज 240. Now the next question is A can do a work in 16 days and B can do it in 24 days. With the help of C, they can complete the work in 6 days. If the total wages for the work is rupees 400, then find the ratio of wages of each person in their work ratio. हमें क्वेश्चन में क्या बताया गया है कि A किसी काम को 16 दिन में पूरा करता है, B उसी काम को 24 दिन में पूरा करता है और C की सहायता से वो काम को 6 दिन में पूरा करते हैं और जो तीनों हैं, तीनों को जो टोटल वेजेस मिलता है वो 400 रुपये मिलता है. हमें बताना है कि उनके वेजेस का रेशियो, हर एक व्यक्ति के वेजेस का रेशियो बताना है उनके वर्क रेशियो में. सो A can do a piece of work in 16 days, B can do the same work in 24 days and A, B, C together can do the same work in 6 days. So first of all, we have to find total work, that comes out to be 48 units. So we have to find the one day work of A, B and A, B, C together. So here it comes out to be 3, here it comes out to be 2 and here it comes out to be 8. So we have the individual ratio of A, B, that is 3, and for B it is 2. Now the combined efficiency ratio of A, B, C, that is equal to 8. The efficiency ratio of A is 3 and for B it is 2. Similarly for C is, it must be equal to 3. Now we have the individual efficiency ratio of A, B, C, that is 3:2:3. Now what we have to find, we have to find the wages ratio of A, B, C. So for A, out of 8 A will get rupees 150, for B 100, and similarly for C it get rupees 150. हमने क्वेश्चन में क्या किया,
हमें बताया गया है ए किसी काम को 16 दिन में करता है, बी 24 दिन में और ए बी सी इस काम को 6 दिन में पूरा करते हैं। हमने क्या किया, उनका टोटल वर्क निकाल दिया और हमने वन डे वर्क निकाला ए का, बी का और ए बी सी का। अब ए की जो है इंडिविजुअल रेशियो कितनी है, 3 है, बी की 2 है और हमने सी की निकाली, सी की कितनी आ गई, 3। अब हमें क्या हुआ, तीनों का इंडिविजुअल रेशियो है, एफिशिएंसी का इंडिविजुअल रेशियो है ए का, बी का, सी का। हमने क्या कहते हैं, वेजेस रेशियो निकाल लिया ए बी सी का। सो ए का जो जो वेजेस रेशियो है वो कितना 150 है एंड बी का 100 एंड सी का कितना है रुपीज 150। Now the next question is, A and B can do a work in 10 days and 15 days respectively. A and B work together for 5 days and remaining work is done by C in 2 days. If they are paid rupees 6000 for this work, find daily income of each. हमें क्वेश्चन में बताया गया है A किसी काम को 10 दिन में करता है, उसी काम को भी 15 दिन में करता है और दोनों ने साथ मिलकर 5 दिन काम किया और जो शेष काम था वो C ने पूरा किया 2 दिन में। अगर उन तीनों को 6000 रुपये दिए जाते हैं इस काम के लिए तो हमें डेली इनकम निकालनी है तीनों की। सो कैन राइट ए कैन कंप्लीट ए वर्क इन 10 डेज एंड बी कैन डू द सेम वर्क इन 15 डेज। सो टेक द एलसीएम दैट इज टोटल वर्क। सो फॉर व्हाट वी फर्स्ट ऑफ ऑल वी फाइंड द वन डे वर्क ऑफ ए दैट इज 3 यूनिट एंड वन डे वर्क ऑफ बी दैट इज 2 यूनिट। एज द सेकेंड स्टेटमेंट सेज ए एंड बी वर्क टुगेदर फॉर 5 डेज एंड द एंड इन वन डे A completes the 3 unit of work and B completes the 2 unit of work. And in 5 days, A will complete 15 units of work. Similarly, in 5 days, B will complete 10 units of work. Now, the total work is 30 units. And A completed 15 units of work in 5 days and B completed the 10 units of work in 5 days. Now the remaining work is 5 units. As the total work is 30 units and A completed the 15 units in 5 days and B completed the 10 units of work in 5 days, that means the remaining unit, that the remaining work is 5 units and this is completed by C in how many days? In 2 days, as it is mentioned in the statement. Now we have the individual efficiency ratio of A, B, C, that is 15:10:5. By simplifying it, we get 3:2:1. Now if they are paid rupees 6000 for this work, that means the combined ratio of A, B, C is 6 units. That means the 6 units will represent rupees 6000. That means 1 unit will represent rupees 1000. That means A will get rupees 3000. Similarly, B will get rupees 2000 and C will get rupees 1000. But in the question it is asked, find the daily income of each. हमें क्या करना है, ए बी सी का डेली इनकम फाइंड आउट करना है। एज ए वर्क फॉर द 5 डेज एंड बी ऑल्सो वर्क फॉर द 5 डेज एंड द रिमेनिंग वर्क इज कम्प्लीट बाई सी इन 2 डेज, दैट मीन्स ए वर्क फॉर द 5 डेज। सो डेली इनकम ऑफ ए डिवाइडिंग रुपीज 3000 विद द डेज इन विच वर्क इज डन बाई ए, इट कम्स आउट टू बी रुपीज 600। सिमिलरली फॉर बी डिवाइड 2000 विद द नंबर ऑफ डेज बी वर्क फॉर दैट इज 5, we get rupees 400. For C, as C worked for the 2 days, so the daily income of C is rupees 500. This is the daily income of A, B, C. हमने क्या किया, हमें बताया गया है क्वेश्चन में A काम को 10 दिन में पूरा करता है, B उसी काम को 15 दिन में पूरा करता है। हमने टोटल वर्क निकाल लिया। अब हमने A का वन डे वर्क निकाला, B का वन डे वर्क निकाला, लेकिन A और B ने क्या कहा है क्वेश्चन में, 5 दिन काम किया और जो बचा हुआ काम था वो C ने 2 दिन में पूरा किया। तो अब हमें पता है वन डे वर्क कितना है, A का 3 यूनिट है और B का कितना, 2 यूनिट। अब A ने 5 दिन काम किया, इसका मतलब A ने 5 दिन में 15 यूनिट वर्क को कंप्लीट कर दिया और B ने 5 दिन में 10 यूनिट वर्क को कंप्लीट कर दिया। अब टोटल वर्क कितना था, 30, 15 A ने किया, 10 B ने किया, तो टोटल जो वर्क डन कितना हो गया, 25 हो गया और रिमेनिंग वर्क कितना हुआ, 5 यूनिट। और ये जो 5 यूनिट रिमेनिंग वर्क है वो C ने कितने दिन में किया, 2 दिन में किया।
अब हमारे पास इंडिविजुअल एफिशिएंसी रेशियो है ए बी सी का, इसको सॉल्व करेंगे तो हमें एफिशिएंसी रेशियो कितना मिलेगा, 3, 2 और 1। और हमें पता है जो एफिशिएंसी रेशियो, जो एफिशिएंसी रेशियो होता है ना, वही हमारा वेजेस रेशियो होता है। तो अब जो 6 यूनिट है, जो कंबाइन एफिशिएंसी रेशियो है ए बी सी का, वो 6 यूनिट्स है। तो 6 यूनिट अगर रिप्रेजेंट कर रहे हैं हमारे 6000 रुपीस को, तो 1 यूनिट रिप्रेजेंट करेगा किसको, 1000 रुपीस को। अब हमें पता है ए की एफिशिएंसी 3 यूनिट है, तो हमने 3 को मल्टीप्लाई कर दिया 1000 से, तो ए की जो इनकम है, टोटल इनकम ए की कितनी है, 3000, और बी की जो टोटल इनकम है वो 2000 है, और जो सी की हमारी टोटल इनकम है वो 1000 है। लेकिन हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, क्वेश्चन में पूछा गया है कि हमें डेली इनकम निकालनी है। तो ए ने 5 दिन काम किया, तो 3000 को डिवाइड कर देंगे नंबर ऑफ डेज से जिसमें ए ने काम किया, तो हमारे पास क्या आ गई डेली इनकम ए की कितनी, रुपीज 600। सिमिलरली फॉर बी इट इज़ रुपीज 400, एंड सिमिलरली फॉर सी इट इज़ रुपीज 500। दिस इज द डेली इनकम ऑफ ए बी सी। Now the next question is, A, B and C contract a work for rupees 550 together. A and B are supposed to do 7/11 of the work. How much does C get? A, B, C किसी काम का करने का कॉन्ट्रैक्ट लेते हैं 550 रुपए के लिए। A और B साथ मिलकर 7/11 भाग काम का पूरा करते हैं। हमें बताना है कि C को कितने रुपीस मिलते हैं। As A and B together can complete the 7/11 part of work. Suppose the total unit of work is 11 unit. We assume that the total unit of work is 11. Now the work completed by A and B together are 7 units. That means remaining work is completed by C. That is 4 units. Now this is the work ratio or efficiency ratio. So we have to find how much C get. So out of 11, C's share is rupees 200. हमने क्या किया, हमें बोला गया है कि A और B मिलकर काम का 7/11 भाग पूरा करते हैं। हमने मान लिया टोटल वर्क जो है हमारा 11 यूनिट्स है, तो A और B अगर 7 यूनिट काम को पूरा करते हैं, इसका मतलब जो रिमेनिंग 4 यूनिट है वो कौन पूरा करेगा, C करेगा। अब जो हमारे पास क्या आ गया, एफिशिएंसी रेशियो आ गया और वर्क रेशियो आ गया, तो अब C का हमें क्या कहते हैं, फाइंड करना है कि C को कितने रुपए मिलते हैं। तो C को कितने रुपए मिलेंगे, 4/11 × 550, दैट इज रुपीज 200। Now the next question is, A and B get salary rupees 350 for completion of work. A get rupees 150 more than B when they work together. When A and B work separately, then B takes 9 days more than A, then find time taken by both working together. A और B को जो है 350 रुपये मिलते हैं किसी काम को पूरा करने के लिए। A को जो है 150 रुपये ज़्यादा मिलते हैं B से, और जब वो अलग अलग काम करते हैं तो बी को 9 दिन ज़्यादा लगते हैं ए से। हमें बताना है कि कितने टाइम में दोनों मिलकर काम को पूरा करेंगे। द फर्स्ट स्टेटमेंट सेज ए एंड बी टुगेदर गेट रुपीज 350, इज द इक्वेशन 1। एंड द सेकंड स्टेटमेंट सेज ए गेट रुपीज 150 मोर देन बी, दैट मीन्स ए इज इक्वल टू बी प्लस रुपीज 150। From these two we get, if B is getting rupees 100, that means A will get rupees 250. As we know that the wages ratio is same as that of the efficiency ratio, so here we get the efficiency of A and B, that is 250/100, that is 5:2. Now consider this is the equation 3. Now what the question says, when A and B work separately, then B takes 9 days more than A. Suppose if A is taking, this is the time, if A is taking X number of days, that means B will take X plus 9 days. So this is the time ratio, and we know that efficiency ratio is reverse of time ratio. That means efficiency of A is X plus 9 and efficiency of B is X. So this is equation 4. Now this is the efficiency ratio and this is also the efficiency ratio. So equate equation 3 and 4, we get the efficiency of A and B equal to X plus 9 over X. Here we get 5X is equal to 2X plus 18. Here we get the value of X, that must be equal to 6.
Now, A is taking X number of days, that means A is taking 6 days to complete the task. And the efficiency of A, that is equal to X plus 9, that is equal to 6 plus 9, that is 15. Now we have to find the total work. Total work will be equal to multiply the number of days in which work is completed by A with the efficiency of A, that is 15 units. Now the total work is 90 units. Now we have to find in how many days both will complete the work when they work together. Now A takes the 6 days and the efficiency of A is 15. That means the efficiency of B is 6 because the efficiency of B is equal to X. Now divide this total work with the efficiency of A and B. Efficiency of A is 15 units and the efficiency of B is 6 units. That is 90 by 21, we get the number of days in which work is completed, that is 4 is to 2 by 7 days. हमने क्या किया? हमें बताया गया है कि A और B किसी काम को पूरा करने के लिए 350 रुपए लेते हैं और A को ना 150 रुपए ज़्यादा मिलते हैं B से. तो अगर हम दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, हमें मिलता है B को 100 रुपए मिलते हैं, तो A को कितने मिलेंगे? 250 रुपीस. अब हमें पता है जो वेजेस रेशियो होता है वो एफिशिएंसी रेशियो के इक्वल होता है, तो यहाँ से हमने A और B की एफिशिएंसी रेशियो को फाइंड आउट कर लिया. अब जो स्टेटमेंट में क्या बोला गया है थर्ड स्टेटमेंट में, कि A और B जब अलग अलग काम करते हैं तो B को 9 दिन ज़्यादा लगते हैं. हमने मान लिया A को X नंबर ऑफ डेज लग रहे हैं, इसका मतलब B को X प्लस 9 डेज लग रहे हैं. अगर जो टाइम है वो हमारे एफिशिएंसी रेशियो के रिवर्स होता है, अगर वो A को X डेज लग रहे हैं तो इसका मतलब A की एफिशिएंसी कितनी होगी? X प्लस 9, और B की एफिशिएंसी कितनी हो गई? X. तो अब ये भी एफिशिएंसी रेशियो है, ये भी एफिशिएंसी रेशियो है, दोनों को इक्वेट कर दिया तो हमें एक्स की वैल्यू कितनी मिल गई? 6. अब अगर ए को 6 दिन लग रहे हैं काम पूरा करने को, इसका मतलब जो ए की एफिशिएंसी है वो एक्स प्लस 9, दैट इज 6 प्लस 9 इज इक्वल टू 15, और बी की एफिशिएंसी कितनी होगी? 6 यूनिट. अब हमें टोटल वर्क फाइंड आउट कर लिया. टोटल वर्क कैसे फाइंड आउट करेंगे? नंबर ऑफ डेज को एफिशिएंसी से मल्टीप्लाई कर दिया तो हमें टोटल वर्क मिल गया. अगर हमें अब ये काम किससे करवाना है? हमें दोनों से करवाना है. तो हमने क्या किया? टोटल वर्क को दोनों की कंबाइन एफिशिएंसी से डिवाइड कर दिया. ए की एफिशिएंसी कितनी है? 15, और बी की कितनी है? 6. तो हमें नंबर ऑफ डेज मिल गया जिसमें काम पूरा होगा, दैट इज 4:2:7 डेज. The next question is, a labor was employed for 30 days to complete a piece of work. He got rupees 10 for every working day and 20% deducted from his daily wages for the day he did not work. If he got rupees 216 for whole work, then find the number of days which he did not work. एक कोई लेबर है, कोई मजदूर है, उसे 30 दिन के लिए काम पे रखा गया और उसे प्रत्येक दिन काम करने के 10 रुपए मिलते हैं. अगर वो काम नहीं करता तो 20% जो है उसकी जो प्रत्येक दिन की इनकम है उसमें से कट जाते हैं और उसे जो है 216 रुपए मिलते हैं 30 दिन के बाद. हमें ये बताना है कि वो कितने दिन काम पर नहीं आया और कितने दिन उसने काम नहीं किया. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल फाइंड द टोटल इनकम फॉर 30 डेज. इफ ही इज गेटिंग रुपीज 10 on daily basis, that means the total income for 30 days that must be equal to 30 into 10 rupees 300. If he doesn't work, that means 20% is deducted from his daily wages. If the daily wages is rupees 10, we have to find the 20% of this. That must be equal to rupees 2. That means he has to pay the penalty of rupees 12 if he doesn't work. This is the one day penalty he has to pay if he doesn't work. Now, the total income he got for 30 days, that is 260. Out of 300, he got 216. That means remaining 84 will be paid by him as a penalty, or one day penalty is rupees 12. Suppose rupees 84 represent the penalty of n number of days and the one day penalty is rupees 12. So divide this 84 with the one day penalty, we get the number of days
in which he did not work, that is 7 days. I repeat, हमें पता है कि अगर उस मजदूर की एक दिन की इनकम 10 रुपए है तो 30 दिन की टोटल इनकम कितनी होगी 300 रुपए. अगर वो काम पर नहीं आता, अगर वो काम नहीं करता तो 20% जो है ना डिडक्ट कर देते हैं उसकी डेली इनकम में से. तो जो डेली इनकम कितनी है 10 रुपए, उसका 20% कितना हो गया रुपीज 2. इसका मतलब पेनल्टी जो है एक दिन की 12 रुपए है. अब 300 में से उसे 216 रुपए मिले, इसका मतलब 84 रुपए जो है उसने पेनल्टी पे किया. अब एक दिन का पेनल्टी कितना है 12. हमने मान लिया कि एन नंबर ऑफ डेज के लिए जो उसकी पेनल्टी लगी है वो 84 लगी है. ठीक है, तो पेनल्टी जो है क्या कहते हैं एक दिन की कितनी है 12. तो 84 को डिवाइड कर दिया 12 से, हमें नंबर ऑफ डेज मिल गए जितने दिन उसने काम नहीं किया. नाउ द लास्ट क्वेश्चन इज बी प्लस सी कैन कंप्लीट अ वर्क इन 50% मोर टाइम देन ए बी सी टुगेदर इफ दे वर्क टुगेदर ऑन ए जॉब टिल द होल वर्क कंप्लीट देन बी अर्न रुपीज 120 आउट ऑफ टोटल अर्निंग ऑफ रुपीज 450. Then in how much time they together complete the whole work if A plus B takes 8/3 more number of days to complete the work than A, B, C. हमें बताया गया है B और C दोनों मिलकर किसी काम को करने में 50% ज़्यादा टाइम लेते हैं जितने समय में A, B, C किसी काम को पूरा करते हैं. अगर वो साथ में काम करते हैं जब तक काम पूरा होता है तो B को जो 120 रुपये मिलते हैं 450 रुपये में से, और हमें ये बताना है तीनों मिलकर काम को कितने दिन में पूरा करेंगे. अगर ए और बी को काम करने में 8/3 डेज मोर लगते हैं ए बी सी के कंपैरेटिवली. सो अकॉर्डिंग टू फर्स्ट स्टेटमेंट इफ ए बी सी टुगेदर आर टेकिंग 100 नंबर ऑफ डेज टू कंप्लीट ए टास्क दैट मीन्स बी एंड सी आर टेकिंग 150 डेज एंड बी प्लस सी आर टेकिंग 50% मोर डेज देन ए बी सी. So this is the time ratio. To find efficiency ratio, reverse the time ratio. That is 150:100, and by solving we get 3:2. Now we have the efficiency ratio of ABC, that is equal to 3 unit, and BC together, that is 2 unit. So here we get the individual efficiency ratio of A, that must be equal to 1 unit. So out of 3, A's share must be equal to rupees 150, as A is getting rupees 150 and B gets rupees 120 out of 450. That means C will get rupees 180. As A is getting rupees 150, B is getting rupees 120, subtracting from 450 we get the rupees 180, that is the share of C. Now wages ratio is same as that of the efficiency ratio. From here we get the efficiency of A, B, C, that is 5:4:6. This is the individual efficiency ratio of A, B, C. Now in the third statement it is asked if A, B, C takes 8/3 more number of days to complete the work, then in how many days they together will complete the work. Suppose A, B, C together will take X number of days to complete the work. So this is the total work. And A plus B takes X plus 8/3 days to complete this work. Ab ye bhi total work hai, ye bhi total work hai. By solving we get the value of X, that is equal to 4 days in which they together complete the work. Humne kya kiya? हमें बताया गया है कि किसी काम को करने में बी और सी को 50% ज़्यादा समय लगता है ए बी सी की तुलना में. हमने मान लिया अगर ए को 100 दिन लगते हैं तो बी और सी को 150 दिन लगते हैं. अब ये टाइम रेशियो को रिवर्स कर दें तो हमें एफिशिएंसी रेशियो मिल गया. एफिशिएंसी रेशियो जो है ए बी सी का और बी सी का 3:2 है. अब ए बी सी का जो कंबाइन एफिशिएंसी रेशियो है वो 3 है और बी सी का कितना है 2 है. तो यहाँ से हमें ए की एफिशिएंसी रेशियो मिल गई, दैट इज इक्वल टू 1 यूनिट. अब आउट ऑफ 3 हमें पता है जो अर्निंग का रेशियो है वो क्या इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, तो जो ए का शेयर होगा वो कितना आ गया 150 रुपीज़, और बी का हमें दिया हुआ है 120 रुपीज़, तो सी का कितना बचा 180 रुपीज़. अब जो वेजेस रेशियो है वो सेम होता है एफिशिएंसी रेशियो के. हमने यहाँ से ए बी सी का इंडिविजुअल एफिशिएंसी रेशियो को निकाल लिया, दैट इज इक्वल टू 5:4:6. अब हमें पता है, हम ये अज्यूम कर लेते हैं ए बी सी को किसी काम करने में एक्स नंबर ऑफ डेज लग रहे हैं.
और हमें बताया गया है ए और बी को काम करने में ए बी सी के कंपैरेटिवली एक्स प्लस 8 बाय 3 डेज मोर लगते हैं एज ए प्लस बी इज टेकिंग 8 बाय 3 मोर नंबर ऑफ डेज एज कम्पेयर टू ए बी सी. तो ये भी टोटल वर्क हो गया हमारा, ये भी टोटल वर्क हो गया, दोनों को कंपेयर कर दिया, हमें सॉल्व करने के बाद वैल्यू मिल जाएगी एक्स की 4 डेज.